एक लंबा सांस छोड़िएगा। वेरी गुड। कोशिश करेंगे ऐसे बैठने की। वेरी गुड, आराम से। शाबाश। अभी पहला दिन है आपका और आपका जो है नीचे का धड़ काम नहीं कर रहा है, ठीक है। एकदम ढीला छोड़ेंगे सब। छोड़ेंगे एकदम ढीला छोड़ देंगे, गर्दन ढीली छोड़ेंगे एकदम। शाबाश। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़े, ढीला छोड़ेंगे। एक लंबा सांस छोड़ेंगे, ढीली छोड़ेंगे एकदम। सीधे होकर लेटेंगे। थोड़ा सा ऊपर आएंगे, हल्का सा ऊपर आएंगे, दूध छोड़ेंगे। बदन एकदम ढीला छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे एकदम। एक लंबा सांस लेंगे, एक लंबा सांस लेके छोड़ेंगे। करवट पाएंगे तो बदन ढीला छोड़ेंगे एकदम। आप शाबाश। नीचे रखोगे, एक लंबा सा सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे, एक लंबा सांस छोड़िएगा। वेरी गुड। इस करवट पाएंगे, ऐसे करवट पाएंगे। दूध छोड़ेंगे, सर नीचे रखेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, सीधे लेंगे। पैरों को एकदम ढीला छोड़ेंगे, ढीले पड़े, ठीक है। एक लंबा सांस लेंगे, बस हो गया। वेरी गुड। बैठो, करवट से बैठेंगे, आराम से। वेरी गुड। कोशिश करेंगे ऐसे बैठने की। आराम से। शाबाश। अभी पहला दिन है आपका और आपका जो है नीचे का धड़ काम नहीं कर रहा है, ठीक है। थोड़ा सा लगाएंगे, आगे जाइएगा। लूज करेंगे और लूज करेंगे, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो। वेरी गुड। एक लंबा सांस छोड़ेंगे, लूज, ढीला छोड़ेंगे। कैसा लग रहा है? कैसा लग रहा है? आराम से हो रहा है। अच्छा, अब कमर की तरफ देखो, कैसा लग रहा है? कुछ हल्की सी लग रही तो पहले जो भारी थी यहाँ पर कुछ हल्का भी लग रहा है। गर्दन चढ़ा के देखो, हाथ चढ़ा के देखो, कुछ हल्का लग रहा है पहले से। कैसा लग रहा है तुमको बताइएगा। गर्दन वर्दन से लग रही है आपको?
वेरी गुड। आज पहला दिन है आपका और आपका ये नीचे का धड़ काम नहीं करता है। अब थोड़ा पैर हिला के देखो, वेरी गुड। ये देखो मूवमेंट देखिएगा, पहले पैर ये रखना के लिए चाह रही थी और अब देखिएगा पैर हिला रही है पूरा। दिखाएंगे फिर से, कुछ नहीं होगा, दिन पे दिन से होगा। अब ये देखिएगा पहले पैरों को मूवमेंट नहीं था, पैरों को मूवमेंट आ गया है। तो ये फर्स्ट सेशन का आपका रिजल्ट है, ठीक है। ऐसे कंटिन्यूसली अपना ट्रीटमेंट रखिएगा, सही हो जाएगा, ठीक है।